नमस्कार दोस्तों, ड्रीम्स चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका होस्ट अरुण कुमार आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरह आप एमआई फ़ोन में रिंगटोन्स को चेंज या डाउनलोड कर सकते हैं, या पर्सनल किसी नंबर के लिए आप कोई स्पेसिफाइड रिंगटोन लगाना चाहें तो आप उस रिंगटोन को लगा सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानने से पहले आप सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को बताएं। तो शुरू करते हैं। दोस्तों, एमआई फ़ोन में रिंगटोन चेंज करने के लिए काफ़ी परेशानी होती है, तो मैं उस परेशानी को ख़त्म करने के लिए आपके सामने लाया हूँ। आप देखिए, बिल्कुल ही आसान सा तरीका है। आप स्क्रीन पर जाइए, स्क्रीन के ऊपर वाले टूल बार पर आप क्लिक करेंगे। देखिए किस तरह से मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने पर जो टूल बार खुल के आता है उसमें एक सेटिंग्स का ऑप्शन है। सेटिंग्स के ऑप्शन पे आप क्लिक करें। क्लिक करने पर आपके सामने कई सारे ऑप्शंस आते हैं। आप देखिए, कई सारे ऑप्शंस में एक ऑप्शन आता है साउंड एंड वाइब्रेशन का। साउंड एंड वाइब्रेशन पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कई सारे ऑप्शंस हैं। साइलेंट जोन, रिंग वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम, मीडिया वॉल्यूम। रिंग वॉल्यूम में जाके आप रिंग वॉल्यूम को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए किस तरह से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अलार्म वॉल्यूम आपका अलार्म के वॉल्यूम को बताएगा। सुबह आप अगर उठते हो तो उस समय आपको कितना अलार्म चाहिए। मीडिया वॉल्यूम आपकी मीडिया फाइल्स को बताएगा। आप कोई भी वीडियो देखते, कोई ऑडियो देखते हैं तो उसमें आप वॉल्यूम कम या ज़्यादा कैसे करें। इसके साथ ही अगला ऑप्शन है फ़ोन रिंगटोन। फ़ोन रिंगटोन पे क्लिक करने पर आप देखते हैं आपके जो भी जितनी भी सिम पड़ी हुई हैं दोनों डिस्प्ले होंगी। मेरे फ़ोन में वोडाफोन और टेलीनॉर की है, तो वोडाफोन की सिम पे हमने क्लिक किया। क्लिक करते ही कई सारे ऑप्शंस आ गए। ऊपर ऑनलाइन और ऑफलाइन के 2 कॉलम्स हैं। ऑनलाइन में आप ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं और ऑफलाइन में आपके फ़ोन में जो पहले से हैं वो रिंगटोन्स आप लगा सकते हैं। पर्टिकुलर देखिए, वापस आते हैं एक स्टेप। जो भी सिम पड़ी हुई है, मान लीजिए आप वोडाफोन के कोई कॉल आपके पास आने हैं तो आप उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने पर आप देखेंगे कौन सी रिंगटोन आपको लगानी है। मान लीजिए मुझे ऑरेंज रिंगटोन लगानी है तो मैं सुन के देख लेता हूँ। इसके बाद मैं अप्लाई पे क्लिक करूँगा तो वो रिंगटोन अपने आप अप्लाई हो जाएगी। इसी तरह से आप टेलीनॉर पर चेंज करना चाहें तो आप टेलीनॉर पर भी चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप जब भी चाहें बिल्कुल आसानी से अपनी रिंगटोन को बदल सकते हैं और अपनी फ़ोन को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं। पर्टिकुलर किसी भी नंबर के लिए भी आप अलग से रिंगटोन लगा सकते हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको मेरा वीडियो? आप कमेंट बॉक्स में जाकर मुझे बताएं और अगर इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। जुड़े रहिए।